गाइस कैरीमिनाटी का जो वीडियो है कैसी भी हो डिलीट हो गया, पर क्या लोगों ये सब वीडियो डिलीट कर सकता है जो कि टिकटॉक में एनिमल क्रुएल्टी को प्रमोट कर रहे हैं। मैं कुछ दिन से देख रहा हूँ और मैं इस चीज से बहुत ही ऑफेंडेड हूँ कि टिकटॉक एक प्लेटफॉर्म है, ऑब्वियसली चाइना मेड ऐप है, ठीक है, जो भी यूज कर रहा है। मैं इतना ऑफेंड हूं ना, मतलब ये सब चीज को प्रमोट करता है। आप लोग अगर देखेंगे मैं वीडियो नहीं दिखा सकता क्योंकि बहुत कोई मेंटली डिस्टर्ब हो जाएगा ये सब वीडियो देख के। मैं खुद देख के मैं मतलब पागल सा हो गया, मतलब क्या चल रही है पूरा सोशल मीडिया पे। मैं तब भी थोड़ा कुछ फोटो वगैरह थंबनेल तो आप देखिए होंगे, ये सब दिखा सकते हो, पर वीडियो प्लीज मेरे को चलाने के लिए मत बोले क्योंकि आप लोग खुद जाकर टिकटॉक में देख सकते हैं, फिर वायरल हुआ है। पर मैं ये वीडियो नहीं चला सकता क्योंकि बहुत कोई मेंटली डिस्टर्ब हो जाएगा ये सब चीज को देख के। तो होपफुली आप लोग देखे होंगे, बहुत जन देख भी लिया होगा कि फर्स्ट जो वीडियो मेरे पास आया था, एक कैट को मतलब एक बिल्ली को फांसी दिया था, फांसी देके फैन में लटका दिया, उसके बाद बिल्ली को खींच रहा है, पैर खींच रहा है, पेट खींच रहा है। अरे भाई क्या मजा आ रहा है ये करके आप लोग को। उसको मार के क्या मिलेगा आपको? सिर्फ लाइक, फॉलोअर्स। इसके लिए आप लोग को एक बिल्ली को मारना होगा, एक एनिमल को इस दुनिया से मार देना होगा, सिर्फ जस्ट लाइक, फॉलोअर्स एंड कमेंट्स के लिए। आप लोग का फॉलोअर्स जो है वो क्या सोच रहे हैं? वो भी वही सीखेंगे। बड़ा जो करता है, हम लोग बड़े लोग जो करते हैं, छोटा भी वही करता है। आप लोग अगर ये सब प्रमोट करेंगे तो आप लोग का फॉलोअर्स भी ऑब्वियसली करेगा कि देख रहे हैं मैं इसको फॉलो करता हूं, ये एक बिल्ली को मार के बहुत इसको लाइक आया, फॉलोअर्स बढ़ गया, 1 घंटे में 1M फॉलोअर्स हो गए, ऐसे वीडियो छोड़ के हम लोग भी करेंगे। क्या होगा करके? आप लोग उनको मार के क्या प्रूफ करना चाहते हैं? आप कुछ महान काम कर दिए टिकटॉक प्लेटफॉर्म में, कुछ महान कुछ कर दिए, ऐसा आप लोग सोचते हैं? आप लोग एकदम गलत हो गाइस। उन लोग को मार के आप लोग फॉलोअर्स तो ले लोगे, पर भगवान आपको नहीं छोड़ेगा क्योंकि जो बनाया है इन एनिमल्स को वो आप लोग को नहीं मर्सी करेगा। कुछ दिन से देख रहा हूं, मतलब इतना ऑफेंड हो गया ना मैं, मतलब कुछ बोल नहीं सकते। ये वीडियो मैं कितना अंदर से बना रहा हूं आप लोग को नहीं पता। और एक वीडियो आ रहा था एक डॉग को, मतलब जो 4 पाव है ना, तो टाइट करके कुछ लड़के ने नदी में फेंक दिया। फेंकने के बाद आप तो डॉग का जो पैर है टाइट है, मतलब बांधा हुआ है, जो धागा है उससे बंधा हुआ है, तो अब ऊपर नहीं आ पा रहा है। तो कैसे भी वो ऊपर आ रहा था, पर दोनों लड़का जो खा रहा है एक ईटा लेके। मतलब बोलने में भी मेरे को कैसा लग रहा है कि ईटा लेके खड़ा है, ऊपर आएगा तो उसका सिर फोड़ेगा। मतलब सोच सकते हैं आप लोग कि मतलब क्या सोसाइटी में, कैसा भद्दर सा सोसाइटी में हम लोग रह रहे हैं जहां पे एनिमल क्रुएल्टी को प्रमोट किया जा रहा है, वो भी ऐसा बड़ा बड़ा प्लेटफॉर्म है। यूट्यूब, टिकटॉक दोनों ही एक बड़ा प्लेटफॉर्म है और यहाँ पे ये सब प्रमोट किया जा रहा है। मतलब प्रमोट करके आप लोगों को क्या मजा आएगा? सिर्फ फॉलोअर्स, लाइक्स के लिए ये सब हो रहा है। तो कुछ अपना से कंटेंट बनाइए ना। आप लोग एक मर्डर करके क्या कंटेंट में, मतलब क्या आ जाएगा एक मर्डर को प्रमोट करके? पर एनिमल लॉ इतना सख्त नहीं है, प्रमोट कर सकते हैं मर्डर ऑफ एनिमल्स, एनिमल क्रुएल्टी प्रमोट ऑब्वियसली कर सकते हैं। और जो डॉग को मारा ना, एक मतलब सच्चा स्टोरी में बोल रहा हूं, एक डॉग को जो मारा स्ट्रीट डॉग है, इंडियन डॉग है। अगर कोई ब्रीडेड डॉग होता, लैब होता, जर्मन शेफर्ड होता, कोई मारता उसे, ओनर आके मार के फाड़ देता उसे, उसको जेल में घुसा देता या फिर जान से मार देता। पर क्या है, ये स्ट्रीट डॉग है। स्ट्रीट डॉग से क्या काम होता है? क्या काम होता है स्ट्रीट डॉग से? सिर्फ तो गंदाई करता है, खाना खाता है, चलाता है, क्या काम होता है? कुछ नहीं होता। मरने दीजिए। पर मैं ऐसे नहीं मानता। स्ट्रीट डॉग हम लोग के इंडियन डॉग ब्रीड है, जिसको हम लोग को बचाने का दायित्व हम लोग को लेना होगा। आप फॉरेन से सब कुछ लेंगे तो इंडियन का क्या होगा? इंडिया से जो चीज आप लोग को पसंद नहीं है, आप लोग को पसंद है फॉरेन से। आप लोग खुद ये वीडियो देख सकते हो जाके, मतलब विश्वास नहीं हुआ ऑब्वियसली आप लोग थंबनेल में ऊपर देखे ही होंगे, जो कैट को जो प्रमोट कर रहे हैं उसका आईडी भी दिया हुआ है। मेरे को नहीं पता डिलीट किया है नहीं किया है, आप लोग जाके देख सकते हो। मेरे को मतलब ये वीडियो प्ले ही नहीं करना है कॉपीराइट इश्यू के लिए। अगर आप लोग सोच रहे हैं तो ऐसा नहीं है, क्योंकि मैं किसी को मेंटली डिस्टर्ब नहीं होने देना चाहता हूं, क्योंकि ऐसा बहुत एनिमल लवर है जो मेरा चैनल को देख रहे हैं और ये वीडियो देख के आई मतलब चैलेंज कि वो लोग इसे मतलब देख ही नहीं पाएंगे। आई चैलेंज ऐसा वीडियो मेरा खुद मतलब पूरा नहीं देखा। जब ईटा लेके खड़ा था उसके बाद मैं वीडियो बंद कर दिया, मेरे को अच्छा नहीं लग रहा था। और मतलब सोच सकते हम लोग कैसा सोसाइटी में रह रहे हैं। कुछ दिन बाद तो ऐसे ह्यूमन को भी मर्डर करना शुरू कर देगा, टिकटॉक में छोड़ देगा।
और क्या बोलूं इसमें मैं। तो गाइस एक ही रिक्वेस्ट है, कोई मतलब गुस्सा नहीं दिखा रहा हूं, एक ही रिक्वेस्ट, ये एनिमल क्रूएल्टी को बंद कर दीजिए। ये मेरा एक बहुत बड़ा रिक्वेस्ट है। ये रिक्वेस्ट को आप लोग मान लीजिए, अगर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो जितना हो सके शेयर कीजिए, क्योंकि एनिमल क्रूएल्टी को प्रमोट हम लोग नहीं करने दे सकते हैं, क्योंकि एनिमल भी हम लोग का जीवन का एक पार्ट है। हम लोग को एंजॉयमेंट देता है एनिमल लोग। इसी ह्यूमन लोग क्या करता है, खाना खाएगा, पैसा लेगा आपसे, धोखा देके चला जाएगा। एक डॉग का भी ऐसा कर सकते हैं आप लोग। एक दिन खाना देके दीजिए तो वो हमेशा खाना तो खाएगा, वो ठीक बात है, पर आपको छोड़ के कभी नहीं जाएगा। ये मैं चैलेंज कर रहा हूं। मैं इतना दिन से एक डॉग को पाल रहा हूं, एक डॉग नहीं, मेरे पास और भी है। इतना दिन से पाल रहा हूं, अभी तक मैं नहीं देखा कभी मेरे को छोड़ के चला गया। ऐसा भी है, मेरा कुछ स्ट्रीट डॉग्स है जिनको मैं बिस्किट या फिर दोपहर को चावल वगैरह देता हूं, वो मेरे को कभी अभी तक छोड़ के नहीं गया। अभी भी मेरा स्ट्रीट में ही है, रात को बार्क करता है, किसी को देखता है, मेरा घर में कोई आता है तो बार्क करता है, पर मेरे को छोड़ के कभी नहीं गए। तो वो सब जीव को आप लोग मार दे रहे हैं। मतलब सोच सकते हैं टिकटॉक ऐसा एक प्लेटफॉर्म हो गया, ये वीडियो टिकटॉक लोग भी डिलीट नहीं कर रहे हैं। एनिमल इंथुसियस्ट जो है मेनका गांधी, वो भी अपील किया था टिकटॉक इंडिया को कि ये वीडियो डिलीट किया जाए और जो जो ये वीडियो अपलोड किया है उन लोग का लोकेशन दिया जाए। पर क्या होगा, टिकटॉक इंडिया ने मना कर दिया, रिफ्यूज कर दिया, वो सब वीडियो नहीं दिया जाएगा। मतलब लोकेशन कहां पे नहीं दिया जाएगा, वीडियो भी नहीं डिलीट होगा। इसके बाद भी कुछ बोल सकते हैं आप? एनिमल क्रूएल्टी देखिए क्या है, मतलब ये प्लेटफॉर्म पूरा खत्म कर रहा है सब। मतलब इतना उल्टा सीधा चीज को प्रमोट किया जा रहा है। ये मतलब जो प्लेटफॉर्म है टिकटॉक का, तो खुद ही नाम बदनाम कर रहा है और कुछ नहीं। सिंपल भाषा में खुद ही नाम बदनाम कर रहा है। तो मैं टिकटॉक अनइंस्टॉल कर दिया। आप लोग भी, आपका टाइम आ गया, क्योंकि चाइना ऐप है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग चाइना ऐप्स को प्रमोट नहीं कर सकते। मैं एक आर्टिकल में पढ़ा था, चाइना हम लोग से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं इंडिया का बाय थ्रू द टिकटॉक ऐप। तो प्लीज ये ऐप को अनइंस्टॉल कर दीजिए। इंडिया में ऐप लॉन्च कर गया मित्रोन, उसे डाउनलोड कीजिए। देखिए अभी 1M+ डाउनलोड भी हो गया है, जस्ट कुछ दिन हुआ है। तो ये ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। और जो बोला एनिमल क्रूएल्टी को प्लीज प्रमोट मत कीजिए। ये वीडियो देख रहे हैं तो मेरा रिक्वेस्ट है, लाइक सब्सक्राइब का दरकार नहीं, ये वीडियो को शेयर कर दीजिए जितना हो सके, क्योंकि नहीं तो एनिमल क्रूएल्टी और भी प्रमोट होता जाएगा। देखिए वो लोग जो प्रमोट किया, कितना फॉलोअर्स होगा। अगर 10 भी होगा तो 10 लोग भी उससे इंस्पायर होके वही काम करने लग जाएगा। तो फाइनली उनका लाभ क्या होगा? एनिमल को मार के फॉलोअर्स से क्या होगा? फॉलोअर्स से पैसा कमाना है। खुद भाई एस्टेब्लिश हो जाओ, फिर पैसा कमाओ, या फिर कंटेंट अच्छा बना, ऑब्वियसली आप पैसा कमा सकते हो। पर ये क्या है, एनिमल को मार के पैसा? ये मैं नहीं मानता। तो प्लीज एक रिक्वेस्ट है, और अगर किसी को ऐसे देखे एनिमल क्रूएल्टी को प्रमोट कर रहा है तो प्लीज उन लोग को स्टॉप कीजिए। अगर फिर भी नहीं माना तो पता ही आप लोग को क्या करना है, जो कि मैं भी मानता हूँ। समझाइए, अगर मान जाएगा तो बहुत अच्छा है। तो यही था आज का वीडियो को प्लीज शेयर कीजिए, लाइक और सब्सक्राइब के लिए इस बार मैं नहीं कह रहा हूँ, क्योंकि एक सीरियस टॉपिक है जो मेरे को भी मतलब बहुत ऑफेंड किया कि ऐसा प्लेटफॉर्म में ये सब प्रमोट हो रहा है। तो ये था आज का वीडियो को शेयर कीजिए, और कुछ बोलने का नहीं है। थैंक यू।